अक्सर डिलीवरी के बाद महिलाओं का एक कॉमन क्वेश्चन रहता है, वो यह कि क्या नॉर्मल डिलीवरी या सी सेक्शन के बाद बेल्ट बांधना चाहिए। कब से बेल्ट बांधना स्टार्ट करना चाहिए, बेल्ट बांधने के क्या फ़ायदे होते हैं और कब बेल्ट नहीं बांधना चाहिए, बेल्ट बांधने में कौन कौन सी सावधानियां रखना चाहिए। पोल्का बाय द वुमेन फॉर द वुमेन में मैं हूं डॉक्टर वंदना और आज इस वीडियो में हम इन्हीं सभी सवालों के जवाब जानेंगे। डिलीवरी के बाद पेट बांधने का चलन भारतीय संस्कृति में हमेशा से ही रहा है। महिलाएं यह सोचती हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान जो उनका पेट बढ़ गया था, बांधने से वह अपने आकार में वापस आ जाएगा। नॉर्मल डिलीवरी के बाद तो महिलाएं पेट बांधती ही हैं, पर सी सेक्शन के बाद पेट बांधने में थोड़ा सा डरती हैं कि कहीं टांगों को कोई नुकसान ना हो जाए। और सी सेक्शन के बाद जब बेली फैट बढ़ जाता है तो वो ये सोचती हैं कि पेट नहीं बांधा इसलिए पेट बड़ा हो गया है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यदि आप यह सोचकर पेट बांध रही हैं कि पेट बांधने से पेट कम हो जाएगा तो आप गलत सोच रही हैं। गर्भावस्था के दौरान जब बेबी आपके गर्भाशय में रहता है और धीरे धीरे बड़ा होता है तो बेबी के साथ साथ गर्भाशय का साइज भी बढ़ता है और एब्डोमिनल मसल्स भी खिंचती हैं। डिलीवरी के बाद बेबी तो बाहर आ जाता है, पर गर्भाशय को वापस अपनी स्थिति में आने में समय लगता है। पर जब तक सभी पैल्विक ऑर्गन अपनी गर्भावस्था के पहले की स्थिति में वापस नहीं आ जाते, तब तक उन्हें सपोर्ट की ज़रूरत होती है और यह सपोर्ट देने के लिए ही डिलीवरी के बाद पेट को बांधना ज़रूरी होता है। यदि नॉर्मल डिलीवरी हुई है तो डिलीवरी के तुरंत बाद आपको बेल्ट नहीं बांधना चाहिए, क्योंकि यदि आप डिलीवरी के तुरंत बाद टाइट बेल्ट बांधती हैं तो प्रेशर के कारण इंटरनल ब्लीडिंग होने की संभावना रहती है। इसलिए नॉर्मल डिलीवरी के 2 से 3 दिनों के बाद पेट को बांधना चाहिए। और यदि सी सेक्शन हुआ है तो जब आप सिजेरियन के 2 से 3 दिनों के बाद उठना, बैठना या चलना स्टार्ट करती हैं, तब एब्डोमिनल मसल्स के सपोर्ट के लिए आप सिजेरियन के 2 से 3 दिन बाद बेल्ट बांध सकती हैं। पर बेल्ट बांधते समय ध्यान रखना है कि बेल्ट स्टिचेस से थोड़ा सा ऊपर बांधें। और यदि इस समय आपने बेल्ट बांधना स्टार्ट नहीं किया है तो कोई बात नहीं, 8-9 दिन जब आपके टाँके कट जाते हैं तब आप बेल्ट ज़रूर ही लगाएं। बेल्ट लगाते समय ध्यान रखें कि लेटते समय या बैठते समय बेल्ट नहीं लगाना चाहिए। खाना खाने के आधा घंटे बाद तक भी बेल्ट नहीं लगाना चाहिए। जब आप सो रही हैं उस समय भी आपको बेल्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है। बेल्ट लगाने से जहां एब्डोमिनल मसल्स को सपोर्ट मिलता है, उसी के साथ साथ कमर की मांसपेशियों को भी सपोर्ट मिलता है, जिससे कि कमर दर्द से भी कुछ हद तक राहत मिलती है। पेट बांधने के लिए आप कोई सूती पुरानी साड़ी या दुपट्टे का इस्तेमाल कर सकती हैं, या कॉटन के कपड़े का बेल्ट बनाकर इस्तेमाल कर सकती हैं, या फिर मेडिकल स्टोर से भी आप एब्डोमिनल बेल्ट लेकर बांध सकती हैं। एब्डोमिनल बेल्ट या मैटरनिटी बेल्ट अलग अलग साइज में आते हैं, पर इसमें इलास्टिक लगी रहती है जिसके कारण ये अपने आप ही एडजस्ट हो जाते हैं। पर हाँ, मैटरनिटी बेल्ट या एब्डोमिनल बेल्ट के कारण आपको थोड़ी बहुत परेशानी हो सकती है, क्योंकि इसे बार बार अपनी पोजीशन में लाना पड़ता है। इसलिए आप अपनी सुविधा के अनुसार या तो सूती साड़ी बांधें या कॉटन का बेल्ट बनाकर बांधें या फिर मैटरनिटी बेल्ट का इस्तेमाल करें। कभी कभी बेल्ट लगाने वाली जगह पर बारीक बारीक दाने आ जाते हैं, जिसके कारण खुजली हो सकती है, दर्द हो सकता है। बेल्ट के ऊपर वाली जगह पर और नीचे वाली जगह पर भी घाव हो सकते हैं। इसलिए जब भी आप चल फिर रही हैं या कोई काम कर रही हैं तभी बेल्ट को लगाएं। एक और बात जो अक्सर महिलाएं आकर पूछती हैं वो यह कि डिलीवरी के बाद पेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और अब तो बीपी भी बड़ा हो गया है, पर पेट कम नहीं हुआ है, तो क्या आप बेल्ट लगा सकती हैं? और क्या अब बेल्ट लगाने से पेट कम हो जाएगा? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एब्डोमिनल बेल्ट केवल डिलीवरी के बाद आपकी मांसपेशियों को सपोर्ट देने का काम करता है। यह पेट को कम बिल्कुल भी नहीं करता। पेट कम करने के लिए आपको केवल और केवल डाइट पर ध्यान देना होगा और डॉक्टर की सलाह के अनुसार एक्सरसाइज करनी होगी, तभी आपका बेली फैट कम हो सकता है। यह तो रही नॉर्मल डिलीवरी के बाद में या सिजेरियन के बाद में बेल्ट लगाने संबंधित कुछ जानकारियाँ। इसके अलावा सामान्य प्रसव के बाद में टांकों की देखभाल कैसे करना है, इसके बारे में जानने के लिए आप मेरा वीडियो सामान्य प्रसव के बाद टांकों की देखभाल देख सकते हैं। इसके साथ साथ सिजेरियन के बाद में टांकों की देखभाल कैसे करें, गर्भवती महिला की देखभाल कैसे करें और सिजेरियन के बाद में क्या खान पान होना चाहिए, इन सब के बारे में जानने के लिए भी आप मेरे इससे रिलेटेड वीडियोस देख सकते हैं, जिनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। हेल्थ रिलेटेड किसी भी क्वेरीज के लिए आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं या फिर मेरे फेसबुक या इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं।
नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।